भाई आज ट्रेन में एक लड़की ने मुझे पप्पी करी। क्या बात कर रहा है फिर? पर पता नहीं यार वो ताली बजा के 10 रुपए क्यों मांग रही थी। मैं यूं ही उदास नहीं हूँ जनाब। फ्रिज में गाजर का हलवा रखा था, पता नहीं कौन खा गया। माँ कसम झूठ नहीं बोल रहे, इस गांव में सबसे हैंडसम और खूबसूरत मैं ही हूँ, इसलिए गांव के लोग ना सब हमसे जलते हैं। इसलिए मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि प्लीज मुझे कहीं ले जाओ मुंबई यार, यहाँ मेरा टैलेंट को पहचानने वाला। मेरे प्यार में वो इतना पागल है, 2 बार मेरे हाथ की नसें भी काट चुका है। तुम्हारे हाथ की नसें क्यों काट चुका है भाई? ये प्यार में पागल है ना, तो अपनी नसें क्यों नहीं काटता? इतना भी पागल नहीं है। जिसके लिए मैं रात को 2-2 बजे तक रजाई में घुस के बात करता था, आखिर में वो लड़का निकला। हेलो गूगल, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? ये ठंड में बिना पानी के कैसे नहाए? आखिरकार उसने भी अपने बर्थडे पर मुझे नहीं बुलाया। हेलो गूगल, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? मैं तेनू फिर मिलांगी। ये लड़की किधर मिलेगी? अरे लड़की तो मैं भी पटा लूं, पर क्या करूं, पापा मारेंगे यार। हेलो गूगल, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? ये ठंड में बिना पानी के कैसे नहाए? जब प्यार ही नहीं था तो क्यों मेरे सामने ऐसे ऐसे चलती थी? हेलो गूगल, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? मैं तेनू फिर मिलांगी। ये लड़की किधर मिलेगी? आज मेरी क्रश ने भी मुझे बारात में पैसे लूटते हुए देख लिया। जिसके लिए मैं रात को 2-2 बजे तक रजाई में घुस के बात करता था, आखिर में वो लड़का निकला। हर बार की तरह आज भी रिश्तेदार आए थे और मैं उनके आगे पीछे घूम रहा था, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे पैसे नहीं दिए।